तो यहाँ आपको बताएंगे मेरे पैरट्स। ये फीमेल है और ये मेल है। मेल बहुत डरता है, देखिए जरा। ये कितना उड़ता है, देखिए। ये उड़ता बहुत है, लेकिन फीमेल अच्छी है। मेरे पास अभी दस्ताने नहीं होना, आपको मैं पकड़ के दिखा देता। मैं अभी इस दस्ताने लेके आता हूँ। दोस्तों मैंने ये देखिए दस्ताने पहन लिए हैं। अब मैं आपको इसको पकड़ के दिखाऊंगा। ये तोता बहुत भागता है, लेकिन मैं तोते का आराम से उठ सकता हूँ। देखिए मेरे हाथ पे खुद ही आएगी। ये तोता बहुत भागता है, तो तोते को पकड़ के दिखाऊंगा। आप एक मैं पोस्ट कर रहा हूँ, फिर पकड़ के दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों मैंने इसको पकड़ लिया। ठीक है, मैं इसको छोड़ देता हूँ। मैं इस फीमेल को पकड़ के दिखाऊंगा। ये पकड़ी गई, ये पकड़ी गई। और दोस्तों हाँ, आज हम आपको और बताएंगे फीमेल का। हम बताएंगे फीमेल की। देखिए ये जो है ना, ये जगह आँखों के साथ जो जिसकी ब्लू होगी ना वो फीमेल है, और जिसकी थोड़ी थोड़ी ब्राउन पर्पल होगी ना वो मेल होगा। देखिए ये ब्लू है थोड़ी, है ना। अब मैं उसकी दिखाऊंगा, लेकिन पकड़ना बहुत मुश्किल है। ठीक है दोस्तों, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट, और ज़्यादा अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर कीजिए।